हेलो। हाँ मैडम, मैं स्विगी से बोल रहा हूँ। मैं तो मेरे लोकेशन में आ चुका हूँ। आप कहाँ पे हैं? मैं तो लोकेशन पे ही हूँ आपका। हाँ भैया, मैं आपके पीछे ही हूँ, आप देखो। जो दिल में भरा तूने देखेगी उस जहर को, भुगतेगी मेरे गम को। काजल, मेरी तू तो बोला है तेरा बॉयफ्रेंड बहुत स्टैंडर्ड है, बहुत पैसे वाला है, मगर अभी तो देख रहा है वो तो एक डिलीवरी बॉय है।